हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के एक छोटा सा वीडियो लेके आया हूँ। इतना इम्पोर्टेंट वीडियो है ये। इसमें आपको बताने वाला हूँ कि एक छोटी सी मेडिसिन, एक ये छोटी सी मेडिसिन है। आप लोग इसके बारे में जानते होंगे इसका, लेकिन जो मेन यूज़ है ये आप लोग को नहीं पता है कि हम इसमें और इसको कितने हिडन फैक्ट्स इसके हैं इस टैबलेट के, जिसमें हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि जैसे कभी कभी क्या होता है, कई प्रकार के पेशेंट हमारे क्लिनिक्स में आते हैं, तो हम उसमें कई कई प्रकार के पेशेंट देते हैं रोज़ नए नए, डेली डेली। तो एक छोटा सा, या फिर कभी कभी इन जनरली आजकल एज वाइज, या फिर कोई ऐसा साउंड सिस्टम, या फिर जो ज़्यादा हेडफोन का यूज़ करते हैं, ऐसे कई सारे पेशेंट्स आपको मिलेंगे। या फिर आपके आसपास कोई ऐसा कोई ना कोई ज़रूर होगा जिसके कान में कम सुनाई देता हो, या फिर उनके कान में किसी प्रकार का साउंड आता हो। साउंड मीनिंग दैट कि जैसे 2-3 टाइप का साउंड आता है। एक तो डब डब साउंड हो सकता है, बिल्कुल हैवी वॉल्यूम जैसा। दूसरा होता है एक साउंड की इसमें जैसा ऐसा पेशेंट को ऐसा फील होता है कि उसके कान में सीटी जैसी आवाज़ आ रही है। और तीसरा होता है कि किसी किसी पेशेंट को ऐसा लगता है कि जैसे कभी जो मंदिर वगैरह में हम लोग घंटी बजाते हैं, उस टाइप का साउंड पेशेंट के कान में क्रिएट होता है। तो इसमें दिक्कत ये है कि पेशेंट को सुनने में दिक्कत हो सकता है, कई प्रकार की दिक्कत हो सकती है। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए जैसे आप लोग कई प्रकार के मेडिसिन्स लेते हैं, शुरू करते हैं, तो इससे रिज़ल्ट कुछ मिलता है, कभी कभी नहीं मिलता है। मैं आपको ये जो टैबलेट बता रहा हूँ इसका नाम नीरोबियन फोर्ट। आप लोग नाम सुनते होंगे नीरोबिन नाम से, है ना। एक प्रकार का विटामिन B12 का कंपोजिशन है इसमें। ठीक है पेशेंट्स। तो इसमें आपको क्या है कि इसका एडवर्टाइजमेंट भी मिल जाएगा आपको टीवीज़ पे, न्यूज़ चैनल्स पे इसका एडवर्टाइजमेंट आता है। तो आपको क्या करना है, कंटिन्यूअस 1 मंथ, 1 महीना इस टैबलेट को यूज़ करना है। एज वाइज 18 साल के ऊपर यदि आपकी एज है, और यदि आपको इस प्रकार का कोई दिक्कत है, तो ये जो टैबलेट मैं दिखा रहा हूँ इसमें से एक एक टैबलेट सुबह शाम आपको दिन में 2 बार इसको लेना है, कंटिन्यूअस 1 महीने तक। 1 महीने के बाद किसी किसी पेशेंट को ज़रूरत पड़ता है कि ज़्यादा टाइम तक हम उसको दें, लेकिन कभी कभी 1 महीने के अंदर या फिर 1 महीना जैसे कंप्लीट होता है, पेशेंट को ये सब कंप्लेंट्स होती है, 99% रिजल्ट इसमें आपको पेशेंट्स को मिलता है। तो आप एक बार इसको यूज़ करके देखिए। यदि कोई ऐसा पेशेंट्स आपके आसपास है, या फिर ऐसा कोई आपका रिलेटिव्स है, उनको ये वीडियो भेजिए। बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। आप इसको यूज़ करके एक बार अचंभित रह जाएँगे कि इतना अच्छा रिज़ल्ट, इतनी सस्ती मेडिसिन जो सिर्फ़ ₹38 की 30 टैबलेट मिलती है, कैसे दे सकती है। लेकिन हाँ फ्रेंड्स, इसका रिज़ल्ट एक्चुअल है। आप इसको यूज़ करके देखिए। थैंक यू। बाय बाय।